तो हेलो दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप हंग्री बर्ड जैसी वीडियो कैसे बना सकते हो। आपको सिर्फ चाहिए 2 पॉइंट्स, क्योंकि आप उन 2 पॉइंट्स में पूरी वीडियो निकाल सकते हो। सोचो कैसे, देखो। बेटा मैं मैगी बना रही हूँ। उमेश बेटा मैं मैगी बना रही हूँ। माँ बहुत पानी डालना, मुझे सूपी नूडल खाना पसंद है। इतना डालूं? आपको आती नहीं है? थोड़ा और डालो। और डालूं? आपको सिखाएंगे कि मैगी कैसे बनाते हैं। अरे कम डालो। मुझे पता है मुंबई में पानी कम है, पर और डालो ना। अरे मम्मी इतना पानी हो जाता अभी से मांग रहा था। काम करना, खाने के बाद में इसलिए नहा लेना। और आपको दूसरा पॉइंट चाहिए, वो है ओवर एक्टिंग, क्योंकि इसके बिना तो इनकी कोई वीडियो पूरी नहीं हो सकती। और इतनी ओवर एक्टिंग जितना टिकटॉक पे क्रिंज होता है। इन्होंने मिक्सी में साक्षात मैदा डाल दिया। भाई मैगी खाने वाले बच्चों के मुंह पे इतनी दाढ़ी तो मैंने कभी नहीं देखी। उनके मुंह पे खुद ही मैगी, और ये ढिंचाक पूजा का दूसरा रूप। No, God, please, no, no, no. तो तीसरा पॉइंट है फ्राइंग पैन। क्या हुआ, कुछ अजीब है? नहीं, जितने बेतुका ये पॉइंट है ना, उससे बेतुका इनका कंटेंट है। देखो मैं मैगी किधर डाली? क्या हवा आ रही है इस पंखे से। मजा आ गया। और इनका डिसलाइक और लाइक प्रोपोर्शन भी कुछ अच्छा नहीं है। अगर इतने लोग मेरी वीडियो देख के खुश हुए ना, तो मेरे लिए वो बहुत है। और इनमें से बहुत सारे तुम लाइक भी करके जाएंगे। तो इसलिए जल्दी से मेरी वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब करो चैनल को, और शेयर करो इस वीडियो को जल्द से। इनका इंट्रो तो कुछ ऐसे है जैसे कि अभी हमें उड़न तख्तरी में बिठा के अभी बाहर की सैर कराने लेके जा रहे हैं। मैगी मैं तो एक एक करके खाऊंगी कि ज्यादा देर चले। Oh my God! ठीक है, टिकट ही खा लो, मगर ओवर एक्टिंग करने की कोई जरूरत नहीं। 2 hours later. 2 घंटे में मैगी खत्म हो गई, सिर्फ 2 स्ट्रिंग ही बाकी है। जब हारमोनियम बजाएंगे तो माफ करना, बहुत समय। ये देश बदल रहा है, लेकिन कुछ लोगों का दिमाग नहीं बदल रहा। मतलब इस लड़की ने इतनी सी प्लेट में मैगी खाने में 2 घंटे लगा दिए। सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से इनके भी लाइक और डिसलाइक का जो प्रोपोर्शन है ना, वो भी सही नहीं बैठ रहा। इनकी भी हंग्री बर्ड्स वाली हालत है।
अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करना, कमेंट करो और शेयर करो जितना हो सके वीडियो को। तो मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय। चल मोहित, मैगी खाते हैं।